क्या आपने कभी ऐसा सुना है कि इतनी मेहनत से पानी में मछली पकड़ने के बाद और मछली को वापस पानी में डाल दिया जाए? एक बच्चे ने इतनी मेहनत करके मछली पकड़ी और उसके बाद वापस उसे पानी में डाल दिया, और जब किसी ने पूछा तुमने ऐसा क्यों किया, तो उसने जो बताया वो सुनकर आप दंग रह जाएंगे। पूरी कहानी जानने के लिए आप कमेंट में दिए गए लिंक को क्लिक करें और साथ ही नीलम मिश्रा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।